वक्ष शक्ति विकासक क्रिया। फेफड़े और हृदय रोग दूर होते हैं। टीबी, दमा, कफ, खांसी आदि रोग नष्ट होते हैं। रीढ़ की हड्डी की समस्या दूर होती है। सीना चौड़ा व पुष्ट बनता है। दोनों हाथों को श्वास लेते हुए इस तरह से पीछे की ओर लेकर जाइए। कुछ देर रुकें और श्वास छोड़ते हुए धीरे धीरे वापस आ जाएं। इस क्रिया को 3 बार करिए। उसके बाद करेंगे हम ये दूसरी क्रिया। इसे करने के लिए दोनों हाथों को श्वास लेते हुए पीछे की ओर लेकर जाइए, पीठ की तरफ तानिए और ऊपर की ओर देखिए। सीने को ज़्यादा से ज़्यादा फुलाने का प्रयास कीजिए। श्वास छोड़ते हुए वापस पूर्व अवस्था में आ जाए। इसे भी 3 बार